फ्री है रीना जी। रीना जी कह रही है जाट है वो भी 16 ऐसे करके 8। मुझे समझ में नहीं आया, बहुत समझ में है 16 नहीं 8 के। 2 जाटों ने 16 मुगलों को अकेले हराया था इसलिए बोलते हैं। अच्छा अच्छा, और लोगों ने इसको गलत उसमें ये कह रही हैं 2 जाटों ने 16 मुगलों को अकेले हराया था इसलिए बोलते हैं। हीरा जी की बेटी